नमस्कार मित्रों, सबसे पहले तो दीपावली की बहुत बहुत शुभकामनाएं अनंत एंटरप्राइजेज से अर्थात आपके अर्पण मदान की तरफ से। पिछली वीडियो में हमने चर्चा की थी कि खराटों से चक्कर आते हैं कि नहीं। हाँ, खराटों से चक्कर आते हैं। उत्तर है हाँ। इसका वैज्ञानिक कारण समझते हैं कि खराटे आने से एयर फ्लो के प्रेशर में चेंज आता है, एयर फ्लो बढ़ जाता है, जिसके कारण ऑक्सीजन नीचे गिरने के चांसेस बढ़ जाते हैं और दिन में पेशेंट को चक्कर आ सकता है। और इसका मुख्य कारण होता है आपका कान। ये मेरा भारी कान है, इसके अंदर मिडल कान है और उसके पीछे इनर ईयर है। इनर ईयर हमारे बैलेंस को मेंटेन करता है। खराटे के कारण ऑक्सीजन नीचे जाने के कारण खून की सप्लाई डिस्टर्ब हो जाती है इनर ईयर में, जिसके कारण प्रेशर डिस्टर्ब होता है और हम डिसबैलेंस होते हैं, चक्कर आते हैं। तो आप समझे होंगे कि खराटे आने से चक्कर क्यों आता है। तो मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट में एक नए इंफॉर्मेशन के साथ में। धन्यवाद।